क्यों गोविंद, डिस्चार्ज हो रहे हो आप? अब गोविंद की सुई जो है हाथ से निकाल के पैर में लगा दी है। छोटा सा गोविंद सुई लगवा लगवा के परेशान हो गया है। हाँ हाँ, चलें घर चलें? क्या क्या बोल रहे हो गोविंद, क्या हुआ? हाय, अरे वाह, क्या हुआ? अरे वाह, अरे वाह, गोविंद हॉस्पिटल में रह के भी इतना मुस्कुरा रहा है गोविंद। वाह, चलते हैं आज अपन घर चलेंगे, ठीक है? ठीक है, आज अपन घर चल देंगे गोविंद। है हाँ बेटा, हाँ। अरे अरे अरे, खांसी हो गई, खांसी हो गई। अरे कोई हाँ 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 हाँ।